कौन है हजरत अब्बास इब्ने अली, जिनके लिए तहज्जुद में मौला ने दुआ मांगी हो? वो अली जिनके हसन हुसैन जैसे बेटे हों और कहें परवरदिगारा एक ऐसा बेटा दे जो करबला में मेरी नुमाइंदगी करे। आज अली मांग रहे हैं, अब अल्लाह ने अली के हिसाब से अता किया। जब अता किया तो कहा अली मैं आपको अब्बास दूंगा। अब्बास किस शेर को कहते हैं? तो मैंने लुगत में देखा तो मुख्तलिफ मानी लिखे थे।